सोचो जब अंगुलियों को इस प्रकार से करते हैं तो ये साउंड क्यों आती है। घर वाले कहते हैं इससे गठिया आर्थराइटिस होता है, पर क्या ये सच है? नहीं, ये आवाज हड्डियों के टकराने की नहीं बल्कि आपके जॉइंट्स के बीच मौजूद एक फ्लूइड की है। जब आप उंगली खींचते हैं तो इसमें एक गैस का बबल बनता है और फूट जाता है, इसी की आवाज है ये। और रिसर्च कहती है इसका आर्थराइटिस से कोई लेना देना नहीं है, तो टेंशन मत लो। और हाँ, प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें।